नमस्कार। आज हम बात कर रहे हैं ऋषभ पंत की। मतलब उनके बल्ले से ना दो बिल्कुल अलग-अलग कहानियां निकल रही हैं। हाँ, बिल्कुल। एक तरफ आईपीएल 2025 जहां वो लखनऊ सुपर जायंट्स के कप्तान थे और थोड़ा जूझते हुए दिखे। सही कहा। और दूसरी तरफ है इंग्लैंड के खिलाफ टेस्ट सीरीज। वहां तो एकदम क्या कहें, मिसाइल वाला अंदाज। बिल्कुल। तो आज हम इसी दिलचस्प बदलाव को थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे। हमारे पास एक लेख है जिसका टाइटल है पंत, आईपीएल की चूक से टेस्ट मिसाइल तक। हाँ, ये लेख बिल्कुल आमने सामने रखता है उनके दोनों प्रदर्शनों को। तो आज देखते हैं कि ये सफर कैसे तय हुआ, मतलब मिसफायर से मिसाइल बनने तक का, और टीम के लिए इसके मायने क्या हैं। आईपीएल की अगर बात करें पहले, तो कप्तानी का दबाव शायद थोड़ा भारी पड़ा उन पर। लग तो ऐसा ही रहा था। वो निरंतरता नहीं दिख रही थी रन्स में। लेख भी इसे मिसफायर ही कह रहा है। हाँ, हालांकि वो एक पारी थी गजब की, 61 गेंदों पर शतक, और वो फ्रंट फ्लिप वो भी था। हाँ, वो तो था, लेकिन वो बस एक कह सकते हैं चिंगारी जैसी थी। आग नहीं बन पाई पूरे टूर्नामेंट में। सही, लेकिन फिर इंग्लैंड में जो हुआ वो तो पूरी कहानी ही पलट गई। बिल्कुल पलट गई। हेडिंग्ले टेस्ट याद है? वो तो जैसे पंत के ही नाम रहा। हाँ, बताइए उसके बारे में। पहली पारी में 134 रन, फिर दूसरी पारी में 118। अरे वाह। कुल मिलाके 252 रन एक ही टेस्ट मैच में। और ये इंग्लैंड की धरती पर किसी भी विकेट कीपर का बनाया हुआ सबसे बड़ा टोटल स्कोर है एक टेस्ट में। ये तो बहुत बड़ी बात है, मतलब रिकॉर्ड बन गया। हाँ, बिल्कुल। और बात यहीं खत्म नहीं हुई। ये इंग्लैंड में उनका तीसरा शतक था और ओवरऑल देखें तो 7वां टेस्ट शतक। 7वां। जी। और इसके साथ ही उन्होंने एमएस धोनी को पीछे छोड़ दिया। धोनी के 6 टेस्ट शतक थे। अच्छा, धोनी से आगे, ये तो कमाल है। हाँ, और उनकी जो पारी थी 146 गेंदों वाली, वो भी खास थी। उसमें संयम भी था और जब जरूरत पड़ी तो वो तेजी भी थी। 10 चौके 4 छक्के। मतलब समझदारी से खेला, काफी वायरल हुआ। वो सिर्फ रन बनाने की खुशी नहीं थी, वो दिखा रहा था उनका बढ़ा हुआ आत्मविश्वास कि हाँ, मैं टेस्ट क्रिकेट में टिक सकता हूँ और रन बना सकता हूँ। सही कहा। और अब तो कई क्रिकेट पंडित भी खुलकर कह रहे हैं कि पंत इस वक्त भारत के टॉप विकेट कीपर बल्लेबाज है। ये तो वाकई कमाल का पलटवार है। धोनी को पीछे छोड़ना, इंग्लैंड में रिकॉर्ड, लेकिन सवाल फिर वही आता है घूम फिर के कि आखिर ये हुआ कैसे। मतलब आईपीएल में वो फॉर्म नहीं थी और फिर टेस्ट में अचानक ये तूफान, क्या बदला? देखिए, मेरे हिसाब से इसके पीछे कुछ अहम वजहें नजर आती हैं। जैसे कि? पहली और शायद सबसे बड़ी वजह है उनकी मानसिक दृढ़ता, मेंटल स्ट्रेंथ जिसे कहते हैं। अच्छा। वो जो भयानक कार दुर्घटना हुई थी, उसके बाद जिस तरह से उन्होंने वापसी की है, वो जज्बा उन्हें मानसिक तौर पर बहुत मजबूत बना गया है। हाँ, ये तो मानना पड़ेगा। अब वो दबाव को शायद बेहतर तरीके से झेल पाते हैं, उससे उभरना जानते हैं। और दूसरी बात है मैच को पढ़ने की काबिलियत, गेम अवेयरनेस। अच्छा, मतलब टेस्ट क्रिकेट की जरूरतें अलग होती हैं आईपीएल से। यहां उन्होंने स्थिति को समझा, पारी को संवारा। वो आईपीएल वाली हड़बड़ी नहीं दिखाई कि हर गेंद पर बाउंड्री मारनी है। हाँ, ये फर्क तो दिखा। पहले पिच पर वक्त बिताया, गेंद को पुराना होने दिया और फिर अपने अंदाज में शॉट्स खेले। ये मैच्योरिटी, ये परिपक्वता साफ दिखी इस बार। सही। और कोई वजह? और तीसरी मुझे लगता है साझेदारियों का बहुत बड़ा रोल रहा, पार्टनरशिप्स। हाँ, गिल और राहुल के साथ अच्छी पार्टनरशिप्स हुई थी। बिल्कुल, शुभमन गिल और केएल राहुल के साथ उनकी 195 रन से भी ज्यादा की साझेदारियां हुई। ये सिर्फ रन नहीं थे स्कोरबोर्ड पर। अच्छा। ये पार्टनरशिप्स दबाव सोखने का काम करती हैं। इनसे न सिर्फ पंत से प्रेशर हटा, बल्कि पूरी टीम एक मजबूत स्थिति में आ गई। और जब टीम अच्छी स्थिति में होती है तो आप खुलकर खेल सकते हैं। तो मतलब साफ है, पंत का ये फॉर्म सिर्फ उनके अपने रिकॉर्ड के लिए अच्छा नहीं है। नहीं, बिल्कुल नहीं। ये टीम इंडिया के लिए, खासकर मिडिल ऑर्डर के लिए, वो एक्स फैक्टर है, वो स्थिरता है जिसकी शायद तलाश थी। हाँ, स्थिरता और साथ में वो तेजी लाने की क्षमता भी। आईपीएल की निराशा के बाद ये वापसी तो टीम के लिए एक बहुत बड़ी राहत है। शायद जीत का मंत्र भी बन सकती है। बिल्कुल। अगर हम इसे बड़े नजरिए से देखें तो ये जो मिसफायर से मिसाइल तक का सफर है ना, ये सिर्फ आंकड़े नहीं है। ये दिखाता है कि उनमें काबिलियत कितनी है, जुझारूपन कितना है, और सबसे जरूरी, अपनी कमियों से सीखकर खुद को फॉर्मेट के हिसाब से ढालने की क्षमता। तो यही है इस कहानी का मजा, ये विरोधाभास, आईपीएल की वो खामोशी और टेस्ट क्रिकेट का ये धमाकेदार अंदाज। हाँ, लेकिन अब एक बड़ा सवाल खड़ा होता है। क्या?
क्या ये बदलावा ज्यादा परिपक्व पंथ है जो अब टेस्ट क्रिकेट में इसी तरह कंसिस्टेंट रहेगा, या ये सिर्फ फॉर्म का एक शानदार दौर है, एक पर्पल पैच जिसे कहते हैं? ये तो सोचने वाली बात है। क्या वो इस लय को, इस समझदारी को आगे भी जारी रख पाएंगे? इस पे सबकी नजरें रहेंगी और यही देखना मुझे लगता